अब इसका मतलब क्या है, देयर वाज थंडर, थंडर मतलब बिजलियां, थंडर थी, लाइटनिंग थी, मतलब बिल्कुल तूफान आ गया था, बारिश हो रही थी, बहुत तेज तूफान था और उस तूफान ने क्या बहुत सारे पेड़ भी नीचे गिरा दिए थे। इज इट क्लियर टू एवरीवन? The tall tree in which the bird lived also came down. अब क्या, जिसमें वो बर्ड के बच्चे रहते थे और वो बर्ड रहती थी, अब वो पेड़ भी नीचे आ गया, came down. A big heavy branch hit the nest and killed the bird. And क्या, अब एक बहुत बड़ी ब्रांच ने क्या किया, वो ब्रांच तब नीचे गिरा पेड़, तो ब्रांच भी टूटी होगी ना, तो वो ब्रांच एकदम से आई और उनकी मम्मी, मतलब जो मम्मी थी उनकी बर्ड की, उनको किल कर दिया. Fortunately for the baby birds, the strong wind blew them away to the other side of the forest. और fortunately उनकी मम्मी तो मर चुकी थी, fortunately वो दोनों बर्ड बच गए, ठीक है, और उनको कोने में ले जा दिया गया, ठीक है, फॉरेस्ट के क्या, फॉरेस्ट के अलग अलग साइड्स पे ले जा दिया गया उनको. One of them came down near a cave where a gang of robber lived. क्या एक जो बच्चा था फॉरेस्ट का, बर्ड नंबर 1 रखते हैं इसका नाम, वो कहाँ आके गिर गया, एक गुफा के पास, केव, एक केव में जहां गैंग ऑफ रोबर्स है, ठीक है, live. The other landed outside a Rishi's ashram a little distance away. ठीक है, वर्ड नंबर 2. अब जो हमारा वर्ड नंबर 2 था वो कहाँ, एक ऋषि के आश्रम में बाहर गिर गया, मतलब ऋषि के आश्रम के पास आके आ गया, ठीक है, तो क्या है, और इन दोनों के बीच में थोड़ा लिटिल डिस्टेंस था. Day passed and the baby birds became big birds. अब बहुत दिन बीत गए और जो बच्चे थे वो बड़े हो गए. One day the king of the country came to the forest to hunt. अब एक दिन क्या हुआ, जो किंग था कंट्री का वो आया कहाँ पे, जंगल में हंट करने के लिए, शिकार करने के लिए. हंट इज शिकार. He saw a deer and rode after it. क्या, उसने एक हिरन देखा और वो उसके पीछे भागने लग गया, उसके पीछे रोड मतलब वो अपने घोड़े पे बैठा था, उसके पीछे उसका पीछा करने लग गया, ठीक है, उसका शिकार करने के लिए. It ran deep into the forest followed by the king. अब वो हिरन बहुत गहरे जंगल में चला गया, ठीक है, और वो फॉलो किसको कर रहा, मतलब किंग उसको फॉलो कर रहा था और वो बहुत गहरे जंगल में चला गया. Soon the king lost his way and didn't know where he was. और जल्दी ही जो किंग था उसने अपना मतलब जो रास्ता था वो खो दिया, उसको पता नहीं था कहाँ से जाना है. He rode on for a long time till he came to the outer side of the forest. अब उसने सोचा कि मैं तब तक क्या करेंगे, रोड करते रहेंगे, घोड़े के ऊपर बैठा था कि तब तक मैं जंगल के बाहर ना पहुंचूं. Very tired by now, he got off his horse and sat down under a tree that stood near the cave. अब कौन सी केव की बात हो रही है, इस वाली केव की जहाँ पे गैंग ऑफ रॉबर्स रहते थे, ठीक है. तो किंग थक गया, उसका घोड़ा भी थक गया, तो उसको बांध के वो भी आराम से नीचे बैठ गया, ठीक है. Suddenly he heard a voice cry out, quick, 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 hurry up, there's someone under the tree. अब उसको एक आवाज सुनी, थोड़ी देर मतलब सडनली उसको एक आवाज सुनी, जल्दी आओ भाई, जल्दी आओ, क्या कोई पेड़ के नीचे बैठा है, ठीक है. Come and take his jewels and his horse. और आके जल्दी उसके हॉर्स और उसकी ज्वेलरी ले लो, क्योंकि राजा भी पूरे माला वाला सब कुछ सोने वोने की पहनता है और हॉर्स भी भाई अच्छा तगड़ा था. Hurry or else he
आओगे, जल्दी आओ नहीं तो वो हाथ से निकल जाएगा, स्लिप हो जाएगा। The king was amazed. He looked up and saw a big brown bird on the tree under which he was sitting. वो मतलब हैरान हो गया, ठीक है। तो उसने क्या किया, उसने ऊपर नीचे देखा, ऊपर देखा तो वहां पे क्या था, बर्ड था, ब्राउन कलर का बहुत बड़ा बर्ड था, ठीक है। He also heard faint noises issuing from the cave. क्या उसने भी बहुत सारी आवाज सुनी, जैसे ऐसे भाग के नहीं आते कोई, ऐसे भाग के आ रहे हैं तो उसकी आवाज नहीं आती पैरों की, तो वैसे कुछ उसने साउंड सुनी। He quickly got on his horse and rode away as fast as he could. और उसने क्या किया, जल्दी से अपने हॉर्स के ऊपर बैठा और जितनी दूर जितनी जल्दी पहुंच सके ना वो भागने लग गया। Soon he came to a clearing which looked like a ashram. ठीक है, वो ना जल्दी एक क्लियर से जगह पे आ गया और वो एक आश्रम की तरह दिखता था। It was the ऋषि's आश्रम। ये कौन सा आश्रम था, ऋषि वाला आश्रम जहाँ पे बर्ड 2 आ रहा था लैंड होके, ठीक है। The king tied his horse to a tree and sat down in its shade. और वो दोबारा से उसने अपने घोड़े को बांधा और उसकी पेड़ की शेड में वो बैठ गया, ठीक है, थोड़ा रेस्ट किया उसने। Suddenly he heard a gentle voice, annoyance, welcome to the ashram, sir। ठीक है, तो उसने क्या हुआ, अब तो वहां पे एक रूड सी वॉइस सुनी थी, जल्दी आओ नहीं तो भाग जाएगा। अब इसने यहाँ पे आके इसने एक वॉइस सुनी, बहुत जेंटल सी, बहुत प्यारी सी, कि वेलकम टू द ऋषिज आश्रम सर, ठीक है, ऐसे। प्लीज गो इनसाइड एंड रेस्ट। वो क्या बोला, प्लीज गो इनसाइड एंड रेस्ट, द ऋषि विल बी बैक सून, कि वो ऋषि जल्दी ही आ जाएगा, तुम अंदर जाके रेस्ट करो। There's some cold water in the pot, please make yourself comfortable। और वहां पे क्या है, पोट में कोल्ड ठंडा वाटर है, ठंडा सा वाटर है, और वहां पे वहां पे जाके अपने आप को कंफर्टेबली बैठ जाओ, वहां पे आराम करो। The king looked up and saw a big brown bird in the tree। अब उसने क्या देखा, उसने फिर से वैसा एक बिग ब्राउन ट्री देखा। कौन थे दोनों, क्या भाई भाई थे तो एक जैसे दिखते थे। बिग ब्राउन बर्ड, ट्री कहता, बिग ब्राउन बर्ड इन द ट्री। ही वॉज अमेज्ड, क्या उसको शॉक लगा, अमेज मतलब हैरान हो गया, अमेज्ड, ठीक है। This one looks like the other bird outside the cave। उसने क्या देखा कि ये वैसा ही दिखता है जैसा वो हमने केव के बाहर देखा था, जैसे मैंने केव के बाहर देखा था, ठीक है, वैसा ही बिल्कुल बर्ड है भाई। He said to himself loudly, ठीक है, उसने ये बात अपने आप को खुद बोली loudly। You are right sir, answered the bird। उसने क्या बोला, अब उसको भी सुन के आवाज बर्ड को, तो वो क्या बोला बर्ड, You are right sir, ठीक है, answered the bird। इस बर्ड ने आंसर दिया, You are right sir। He is my brother but he has made friends with robbers। वो मेरा भाई ही है पर उसने अपने दोस्त robbers को बना दिया, ठीक है। He no talks as they do। ही मतलब उसको कैसी बातें पता है जैसे वो करते, वैसे तो बातें सीखेंगे ना। अब मान ले किसी बच्चे के आगे हर रोज मतलब बहुत ही खाने वाने की चीजें, भाई आराम से खा बेटा, आराम से खा, फिर बड़े होकर प्रॉब्लम होती है, उसको चाहिए ये चाहिए वो चाहिए। तो जैसे हम जैसे सोसाइटी के बिहेवियर में रहेंगे वैसे ही बन जाएंगे, तो वैसा ही कुछ, ठीक है। उसको सारी वही बातें बता दी जो वो रोबर्ट्स बातें करते थे। He doesn't talk to me anymore। और उसने उसके बाद मुझसे बात करना छोड़ दी, क्योंकि एक तो वो इतना अच्छा बर्ड था कि वो ऋषि के साथ रहता था, और एक रोबर्ट्स वाला क्यों ही बात करेंगे, ठीक है। Just then the ऋषि entered the ashram। और तभी ऋषि एंटर हुआ आश्रम में। बहुत छोटी स्टोरी है बेटा, ये तो एक ही वीडियो में खत्म होगी। वेलकम सर, he said to the king। क्या, आओ सर, आओ सर, to the king, किसको, किंग को। Please come inside and make yourself at home। make yourself at home मतलब इसका मतलब क्या है कि आओ, अंदर आओ और इसको अपना घर ही समझो, ठीक है। You look tired। तुम थके हुए दिखते हो। Rest for a while। थोड़ी देर रेस्ट करो। Then you can share my food। ठीक है, थोड़ी देर रेस्ट कर लो, उसके बाद तुम मेरे साथ मेरा फूड शेयर कर सकते हो। The king told the rishi the story of
two birds and how each had behaved so different though they looked so alike. मतलब इसका मतलब क्या है कि फिर जो ऋषि थे उन्होंने दोनों बर्ड की स्टोरी सुनाई उनको, ठीक है, जैसे मैं तुम्हें सुना रहा हूँ, ठीक है। दोनों बर्ड की स्टोरी उनको सुनाई कि उनके बिहेवियर में कितना अंतर है, पर तब भी वो सेम दिखते हैं, ठीक है, जबकि वो सेम दिखते हैं। द फॉरेस्ट इज फुल ऑफ सरप्राइजेस, क्या फॉरेस्ट पूरा सरप्राइजेस से भरा हुआ है, ही सेड। The holy man sound and said, after all, one is known by the company one keeps, that bird has allowed her always hear the talks of robbers. He imitates them and talks about the robbing. तो उसके बाद उसने क्या बताया कि जैसा मतलब जिसके साथ रहोगे वैसा ही बच जाओगे, कुछ ऐसा ही कि वो रॉबर्ट्स के साथ रहता है तो उसको रॉबर्ट्स की तरह ही बात करना आता है, ठीक है। This one has repeated what he has always heard, और ये वाला क्या hear करता है, जो ये सुनता है वही रिपीट करता है। He welcomes people to the ashram. Now come inside and rest. I'll tell you more about this place and these birds. ठीक है, और तब तक इन बर्ड्स के बारे में और जान लो तुम, ठीक है, क्लियर। तो यही हमारी स्टोरी थी। इसके क्वेश्चन आंसर तुम्हारा होमवर्क है। तो आज हमारा द पैक्ट विद सन का पहला चैप्टर कंप्लीट हो गया था। ये पार्ट 1 ही है तो पार्ट 1 ही रहेगा, ठीक है। इसका और कोई पार्ट है नहीं तो इसका पार्ट 1 इरेज ही कर देते हैं, ठीक है। इसका ये एक ही पार्ट है तो 1 ही होगा ना भाई, ऑब्वियसली, ठीक है। सो वी विल मीट इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, ओके। नए लेक्चर के साथ मिलेंगे अगली वीडियो।